हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आईआर सेटअप बॉक्स रिमोट कंट्रोल का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। चलिए खोल रहे हैं, क्या क्या दिया है देखते हैं। अच्छा पैकिंग किया हुआ है, दोनों तरफ फॉर्म दिया हुआ था, ये अपना प्रचार दिया हुआ है। चलिए ये सब को साइड करते हैं। ये आईआर कोड है, इसमें सेटअप बॉक्स में लगाने के बाद आप सेटअप बॉक्स को कहीं भी छिपा दीजिए, टीवी के पीछे भी, और रिमोट उसी का रिमोट से काम करेगा। ये हम अपने सेटअप बॉक्स के लिए मंगाए हैं, इसका अनबॉक्सिंग। DLD तार भी मजबूत है, लगभग 1.5 मीटर तक दिया हुआ है। इसमें और एक स्टिकर है भी है। ये स्टिकर दोनों तरफ गम है, हटा के आप चिपका दीजिए, उसके बाद फिर हटाइए और टीवी में चिपका दीजिए। तो आइए सेटअप बॉक्स में लगा के देखते हैं। ये है मेरा डेन सेटअप बॉक्स, डेन कंपनी का है, पीछे तरफ दिया हुआ है आईआर कोड। इसको देखिए, आईआर कोड दिया हुआ है, लगा के देखते हैं कोड को। लग गया, और टीवी ऑन करके देखते हैं। चलिए ऑन तो हो गया, देखते हैं काम कर रहा है या नहीं। ये सेटअप बॉक्स में तो काम कर रहा है। अब आईआर कोड तरफ दबा के देख रहे हैं, यहाँ तो नहीं काम कर रहा है। इसका मतलब मेरा डेन सेटअप बॉक्स में काम नहीं किया, तो अब इसको हम रिटर्न कर देंगे। देखिए यहाँ तो काम रिटर्न करना होगा, इसी वीडियो में दिखाएंगे रिटर्न कैसे किया जाता है। संतोष टॉल्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल को दबाइए मेरा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। थैंक यू। मेरा सेटअप बॉक्स में काम नहीं कर रहा है। कोरियर वाला आके वापस ले जाएगा।